गांव के छोर पर एक नीम के पेड़ के नीचे रहते थे दो जानवर। एक था कुत्ता शेरू और दूसरी थी एक चालाक बिल्ली चंदा। दोनों हर शाम गांव की गलियों में साथ घूमते, लेकिन आज चंदा कुछ अलग सोच रही थी। शेरू, चलो आज जंगल की तरफ चलते हैं, चंदा ने अपनी चमकती आंखों से कहा। शेरू ने थोड़ा सोचा, फिर भौंक कर हामी भर दी। सूरज ढल रहा था और आसमान नारंगी हो चला था। दोनों धीरे धीरे जंगल की ओर चल पड़े। जंगल में दाखिल होते ही ठंडी हवा और पत्तों की सरसराहट ने उनका स्वागत किया। पेड़ों के बीच से छनकर आती सूरज की किरणें जमीन पर सुनहरी चादर बिछा रही थी। चलते चलते उन्होंने देखा कि एक पेड़ के नीचे कुछ चमक रहा है। पास जाकर देखा तो वहाँ एक छोटी सी झील थी, जिसमें चांद की परछाई झिलमिला रही थी। ये तो जादुई लग रहा है, चंदा फुसफुसाई। अचानक झील के पास एक बूढ़ा कछुआ दिखाई दिया। उन्होंने कहा, जो भी अच्छे दिल से प्रकृति से जुड़ता है उसे यह रहस्य दिखाई देता है। तुम दोनों आज जंगल के दोस्त बन गए हो। शेरू और चंदा ने एक दूसरे की ओर देखा और मुस्कुरा दिया। रात हो चुकी थी। लौटते वक्त चंदा ने कहा, आज हमने जंगल का एक अनमोल राज जाना। शेरू ने सिर हिलाया और बोला, प्रकृति हमारे सबसे पुराने दोस्त की तरह है, बस सुनने की कोशिश करो, वो सब कुछ कहती है। उस दिन के बाद से शेरू और चंदा हर हफ्ते जंगल जाते, कभी कुछ नया देखने तो कभी सिर्फ चुपचाप बैठकर पेड़ों की बात सुनने।